إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد يا أيها الذين آمنوا جاهدوا الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما السلام والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين فتح باب نبوت پہ بے حد درود فتح باب نبوت پہ بے حد درود ختم دور رسالت پہ لاکھوں سلام ان کے مولا کے ان پر کروڑوں درود ان کے ہر وقت و حالت پہ لاکھوں سلام معزز سامعین محترم اسٹیج پر جلوہ گر تحریک لبیک پاکستان کے مرکزی عہدیداران علماء کرام مشائخ عظام اور ہم سب حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام آج ہم حافظ زین شہید کے ختم چہلم پر جمع ہوئے ہیں اور اس اجتماع کا مقصد دو حرفی ہے وہ یہ ہے کہ کائنات کا کوئی بھی ذلیل یہ سمجھتا ہو کہ شاید کوئی دو انچ کی گولی چلا کر کوئی ڈرا کر کوئی دھمکا کر تاجدار ختم نبوت کے نعرے کو روک سکتا ہے تو ہم یہ بتانے کے لیے آئے ہیں کہ چلاؤ گولیاں یہ سینے حاضر ہے یہ نعرہ لگ رہا ہے نعرہ تاجدار اور ہم یہ بتانے کے لیے آئے ہیں کہ یہ وہ جذبہ نہیں جو گولیوں سے روکا جا سکے یہ وہ جذبہ نہیں جو خوف پھیلا کر روکا جا سکے یہ وہ جذبہ ہے جو یمامہ میں بھی جا کر نہیں رکتا اور یہ وہ جذبہ ہے جو اسود انسی کو کاٹ کر بھی نہیں رکتا اور یہ وہ جذبہ ہے جو مسلمہ قذاب کو کاٹ کر بھی نہیں رکتا اور یہ وہ جذبہ ہے جو گورنر وقت کو 27 پار کر کے بھی نہیں رکتا اور یہ وہ جذبہ ہے جو غازی المدین انارکلی کے بازار میں چھری دھو کر بھی روکنے نہیں دیتا اور یہ وہ جذبہ ہے جو کبھی کسی حالت میں رک نہیں سکتا وہ تانا دے رہے ہیں جو کہ جناب یہ فلاں برادری کا بچہ یہ ہمارے ساتھ اور یہ لوگ کیا کر رہے ہیں میں ان کو صرف ایک پیغام دینا چاہتا ہوں ایک پیغام دینا چاہتا ہوں وہ پیغام یہ ہے کہ تم کہتے ہو کہ یہ کیا کر لے گا ہم سب جتنے علماء پیر حافظ قاری عوام سارے بیٹھے ہیں تم کہتے ہو اس برادری اور وہ چھوٹی برادری کا شخص جس وقت حافظ زین نے اپنے دل سے دنیا کا خوف نکال کر ہر خوف اور ظلم کا تصور نکال کر تاجدار ختم نبوت کا نعرہ لگایا نا اس لمحے پر ہم سب کی جانیں قربان ہیں
ऐसे हसीन वक्त के लिए हम जीते फिरते हैं, ऐसे हसीन लम्हा लिए फिरते हैं और ऐसे वक्त का इंतजार तो हमें जिंदगी भर है कि कोई आके घुसे हमारे सीने में और फवारेदार खून निकले और हजरत अब्दुल्ला बिन जाश की सुन्नत अदा हो जाए। हम जिंदगी लिए इसलिए फिरते हैं, कोई ये समझता है कि इन्हें ये खौफ दिलाकर, इन्हें ये डराकर, धमकाकर एक जैन शहीद नहीं करूं तेरे नाम पे जान कुर्बान। सारे हम इसी मकसद के लिए जीते फिरते हैं। बाकी ये जनाब ये सारी बातें करना और ये दाएं बाएं, ये तो हमारे उल्टे हाथ का खेल है। हमारी जिंदगियों का मकसद है ये कि हम अपने इस जिंदगी को हुजूर के नाम पर कुर्बान कर दें और इस जिंदगियों को जो पीछे रह गए ना, बस इतनी सी बात है कि वो पिछली सफों में रहे, बस दो अभी बात है वो अगली सफों में ना घुसे। उन्हें मतलब नहीं पता, उन्हें माना नहीं पता कि ये मसला है कितना नाजुक, ये मसला है कितना हसास। अगर उन्हें नहीं पता तो वो हमारे पास आकर बैठकर सीखे पहले, फिर हमें उन्हें बताएंगे। जिन्होंने घूमने वाली कुर्सियों पर और सारी जिंदगी हाथ चुमाए हो ना, उन्हें खत्मे नबूवत का मसला अभी पूरी तरह समझ नहीं आया। और रही ईमान की बात, तो शाह साहब ने बात की ईमान की। अगर ईमान लाने पर तुम कहते हो एक मिर्ज़ाई एक मुसलमान को गोली पड़े और कलमा पढ़ ले, इसके लिए भी हम हाजिर हैं। लाओ गोलियां, पढ़ते चलो कलमा और हमारे सीने हाजिर हैं। करो ईमान कबूल, हम यही समझेंगे कि हम अपनी जान देकर तुम्हें हुजूर के दामन से वाबस्ता कर गए और ये जान रखी है। हम तो आज भी कहते हैं छोड़ो सबको, हमें गोली मारो, जो तुम्हारा दिल करता है मारो, आओ हुजूर के दामन से वाबस्ता हो जाओ, आओ हुजूर के दामन से वाबस्ता हो जाओ। और हम एक बात बड़ी खुली और वाज़े बताना चाहते हैं, शायद कि तुम किसी गलत फहमी का शिकार हो, तुम्हें एजेंसियां गलत रिपोर्ट देती हैं। मैंने सुना है कि यहां कोई शुरुआत पटाखे रिपोर्ट देने वाले हैं। मैं उनको आज कहकर जा रहा हूं कि मर एक दिन जाना है, मर एक दिन जाना है, तय्यन है वक्त का। अगर तुम्हारी सारी जिंदगी में इतने लोग फातिहा के लिए आ जाए, हमें आगे पकड़ लेना। अगर इतने लोग जनाजा को, बड़ी बुरी बात है, पहले दिन से गिनने शुरू करना और आखिरी दिन तक रहती दुनिया तक, अगर तुम्हारी फातिहा के लिए भी इतने लोग आ जाए ना, तो हमें आगे पकड़ लेना। बाबा जी फरमाते सन जनाजे बड़े इंज नहीं होते, जनाजे बड़े करने वास्ते हुजूर दी गुलामी करनी पैंदी। अच्छा तुहानू सारी जिंदगी कभी मौका नहीं मिलिया, कोई गल नहीं, कभी नहीं मिलिया, हुण खालिसतन हुजूर दी खत्मे नबूवत दा केस तुहाडे कोल आया, कलमा तुसां वी पढ़िया, असीं की समझिए कि हराम तुहाडी रगां विच इतना रच बस गया। सानू हक लैण वास्ते, अदल उत्ते फैसला कराने वास्ते इतना जोर लाना पै रहा, की तुहाडी मावां ने तुहानू सदके याद सुल्ला दी लोरी नहीं दित्ती? जड़ी मौलवी साहब आके तुहाडे सज्जे ते खब्बे कन्न विच अजान दे के गए सन, भुल गए हो हुजूर दा हक, भुल गए हो? अगर भुल गए हो तो याद रखना, वो हक लैण वास्ते असीं हर वक्त मैदान विच आ जाणा और सानू हक बड़े चंगे तरीके नाल लैणा आंदा और बड़े तरजमे नाल लैणा आंदा। फिर बड़े बड़े छोटे ऐसे गोड़े ते हाथ रख के कह रहे होंगे कि शाहजी जान दो, हाफिज साहब जान दो, सारी गल्ला छोड़ो, हुण असीं तुहाड़ियां गल्लां मनन वास्ते तैयार हाँ। असीं तुहानू बड़े एहतराम दे नाल और बड़े नब्बे तुलबे अल्फाज के अंदर कह रहे हैं कि इंसान दे बच्चे बनो, वरना बाबा जी वाला जलाल भी साढ़े कोल मौजूद है, जमाल भी साढ़े कोल मौजूद है, अल्फाज भी साढ़े कोल मौजूद है, तरीकाकार भी मौजूद है करके हैं। और
मुजाहिदीन ने खत्म नबूवत हजरत जनाबे सैयदना सिद्दीक अकबर को लेके हाफिज जैन शहीद तक पूरी तारीख बड़ी पई। हुजूर दी खत्म नबूवत दे उत्ते कदी भी गल एंड सिर झुका के नहीं हुई, सिर चुप के हुई। ओ सिर रिया सलामत या नहीं इस दे नाल गर्ज नहीं, मालकर दी खत्म नबूवत दा ताज उस तरह चमकदा रहा और एक कयामत तक चमकदा रहेगा। और एक गल घटनी नहीं है, गल बदली, बिल्कुल एक गल बदली और एक बद चुकी, एक गल बद चुकी। असीं तुहानूं कहिंदे आ कि उस वक्त तो पहले पहले कि एक गल दे नाल हाथी तुहाडे गिरबान तक आ जाण, उस तो पहले पहले अपनी सफर दुरुस्त कर लो, उस तो पहले पहले अपने दिमाग के अंदर तुहाडे कोई गंद है तो उस नूं साफ कर लवो, वरना उत्तों लैके थले तक ਇਹ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ ਬੰਨੇ ਹੋਣ ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਨਾਰਾ ਲਵਾਇਆ ਜਾਵੇ ਤਾਜਦਾਰ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ। ਔਰ ਅੱਜ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸਨ ਅਖਬਾਰ ਦੀ ਸ਼ਰਸੁਖੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਸੀ ਕਿ ਜਨਾਬ IMF ਹਮਸੇ ਰਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਮਹਿੰਗਾਈ ਹੋਰ ਕਰਨੀ ਪੈਗੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ IMF ਜਾਂ ਕੁਫਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਧੀ ਲੈ ਕੇ ਵੀ ਰਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਸ਼ਮੀਰ ਕੱਟ ਕੇ ਵੀ ਰਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਕੀਮਤਾਂ ਮਹਿੰਗਾਈ ਆਸਮਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾ ਕੇ ਵੀ ਉਹ ਰਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਕੇ ਕਹਿਣ ਇਹਨਾਂ ਕਦੀ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਨਸ ਤੋਂ ਸਾਬਿਤ ਹੈ। ਅਗਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਾਜ਼ੀ ਕਰਨਾ ਦੇ ਤਾਂ ਅੱਜ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਪੇ ਤਾਂ ਜਬ ਤੱਕ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਦਾਮਨ ਮੇਰੇ ਪਾਉਂ ਚੂਮਦੀ ਦੀ ਇਹੀ ਗਰਦਸ਼ ਹੈ ਜ਼ਮਾਨਾ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਰਾਜ਼ੀ ਕਰਨਾ ਤੇ ਅੱਜ ਆ ਜਾਓ, ਇਹ ਰਾਜ਼ੀ ਨਾ ਹੋਣ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੱਛੇ ਅੱਜ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਫਿਰਦੇ ਫਿਰਨਗੇ ਕਰਕੇ ਕਿ ਸਾਡੀ ਜਾਨ ਛੱਡੋ। ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਅਸਾਂ ਆਪਣੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨਹੀਂ ਦੇਖਦੇ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ, ਮਿੰਨਤਾਂ ਕਰਦੇ ਫਿਰਦੇ ਸਨ ਸਾਡੇ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਾ ਦਿਓ। ਉਹ ਛੱਡੋ ਯਾਰ ਦੂਰ ਦੀ ਗੱਲ, ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਨਹੀਂ ਸਨ ਮਿਲਦੇ ਉਹ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਪੀਰ ਕੋਲ ਜਾਂਦੇ ਸਨ, ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਆਸਥਾਨੇ ਕੋਲ। ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਓ ਜੀ ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਕਰਾਓ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਗੱਲ ਇਹ ਕਿ ਹੱਥ ਉੱਤੇ ਖਲੋਣ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਆ ਜਾਓ ਅੱਜ ਵੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਦਾਮਨ ਨਾਲ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾਓ, ਅੱਜ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮੌਕਾ। ਉਹ ਰਾਜ਼ੀ ਉਹ ਕਦੀ ਵੀ ਰਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੇ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਸਨ ਚੇਸ਼ਨੀਆਂ ਦੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਾਜ਼ੀ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਖਰੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਗਏ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਖਰ ਤੇ ਤਮਾਮ ਬੇਹਯਾਈ ਦੀਆਂ ਹੱਦਾਂ ਉਮੂਰ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ, ਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲੱਲਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੀ ਸਾਡੀ ਦੋਸਤੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ। ਅੱਜ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮੌਕਾ, ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲੱਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲਲਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਕੋਈ ਕਾਫਿਰ ਰਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਕੋਈ ਮੁਨਾਫਿਕ ਰਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਉਹ ਕਦੀ ਇਧਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੇਗਾ, ਕਦੀ ਇਧਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੇਗਾ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਸ਼ੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਫਸਾਏਗਾ। ਕਦੀ ਜਨਾਬ ਕਹੇਗਾ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿਓ, ਅਕਲੀਅਤ ਦਾ ਨਾ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਕਦੀ ਉਹ ਕਹੇਗਾ ਨਾਮੋਸੇ ਰਸਾਲਤ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿਓ, ਇਸ ਦਾ ਗਲਤ ਇਸਤੇਮਾਲ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਕਦੀ ਉਹ ਕਹੇਗਾ ਪੈਟਰੋਲ ਦੀਆਂ ਕੀਮਤਾਂ ਨਾ ਆਸਮਾਨ ਵਾਪਸ ਕਰੋਗੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਔਰ ਜਨਾਬ ਸਾਨੂੰ ਸੁੱਖ ਦਿੰਦੇ ਰਹੋ, ਸਾਨੂੰ ਰਾਜ਼ੀ ਕਰਦੇ ਰਹੋ, ਵਾਸ਼ਿੰਗਟਨ ਦੇ ਦੌਰੇ ਕਰਦੇ ਰਹੋ, ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਦੌਰੇ ਕਰਦੇ ਰਹੋ, ਜਨਾਬ ਉੱਥੇ ਫਿਰਦੇ ਫਿਰਦੇ ਰਹੋ ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਰਾਜ਼ੀ ਰੱਖੋ। ਅਗਰ ਅੱਜ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਤਮਾਮ ਸਾਰੀਆਂ ਨਿਸਬਤਾਂ ਔਰ ਤਾਲੁਕਾਤ ਛੋੜ ਕੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨਾਲ ਤਾਲੁਕ ਬਣਾ ਲਵੋ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕੀ ਮਜਾਲ ਹੈ। ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਦ ਦਾਵਤ ਦੇ जिसे मरना नहीं आया उसे जीना नहीं आया। आज भी मौका है, भूख से भी तुमने मर जाना है, फाकों से भी तुमने मर जाना है, अपनी कौम को और जनाब जिल्लत और रसवाई से भी मरवा देना है। आज भी अपनी कौम को इसका किबरा दुरुस्त करके तैबा की तरफ कर दो और इसे उस जानेब खड़ा कर दो जिस जानेब हजरत जनाब सैयदना सिद्दीक अकबर से लेकर औरंगजेब आलमगीर ने इस उम्मत को खड़ा किया। आज भी वो सारी चीजें वो सारी ताकतें तुम्हारे कदमों में आ सकती हैं, लेकिन यकीन पैदा कर गाफे में, यकीन पैदा करो। क्या बे यकीनी, बाबा जी फरमाते सन ओए गुलामी जड़ी ना ओ कुत्ते नाल भी बैठी ते बे यकीनी गुलामी नाल भी बैठी। जे तुसी जिंदगी जी रहे हो ये गुलामी नाल भी बैठी। लोग कह रहे ना ना ये बे यकीनी दी जिंदगी, इन्हां नूं अल्लाह रसूल ते तवक्कुल ही कोई नहीं, भरोसा ही कोई नहीं। अज भी आ जाओ अल्लाह और उसके रसूल ते दामन नाल वाबस्ता हो जाओ, अज भी आ जाओ अल्लाह और उसके रसूल दे
दामन उते दर उते आ जाओ ए सारी दुनिया दी मुश्किल आसान हो जानगियां और ए सूरज जैसी नंदा पाल के और ए इत्थे मिर्ज़ाइयां नूं बड़े बड़े ओहदे दे के तुसी की समझ दो ए मुल्क मुआशी तौर ते मजबूत रहेगा ए मुल्क सिक्योरिटी रिस्क है ही ऐसी मुआशी रिस्क भी होएगा और जदों तक ए अल्लाह और उसके रसूल दे इतने बड़े गद्दार और ए जनाब अल्लाह और उसके रसूल दे इतने बड़े दुश्मन ए जदों तक इस मुल्क दे ओहदियां ते कलीदी ओहदियां ते बराजमान रहणगे इस मुल्क दी कदी भी इस्तेकाम नहीं आ सकदा ना मुआशी आ सकदा ना सिक्योरिटी आ सकदा ए मुल्क अदमे इस्तेकाम दा हमेशा हमेशा उदो तक शिकार रहेगा जब तक इस मुल्क के अंदरों दो लानता नहीं खत्म की दिया जांदियां एक ए के इना सारे खंजीरा नु बड़े बड़े ओहदियां तो ला के बेकार नहीं किया जाता और दूसरी है कि सूद में जदों तक इस मुल्क को खत्म नहीं किया जाता दोवें तरीके नाल वो कहते हमसे राजी नहीं हो रहा मैं कह कभी जाके पूछ तो सही किसी बंदे को कि साडे नाल रब राजी है साडे नाल उसका रसूल राजी है साडे नाल वो रूहानी ताकत राजी है जिन्हां दी वजह नाल उम्मत मुस्लिमा दा निजाम चलदा वो सारे तुहाडे कोल नाराज़ हन इस वास्ते कि जदों भी दीन दा मौका आया तुसीं दीन नाल गद्दारी कीती जदों हुजूर दी नामोस दा मौका आया एक बंदा गल कर रिहा सामने खड़ा होके कि जुम्मे तो बाद जनाब योमेश के रसूल या एहतजाज मनाया जाए या एहतजाज किया जाए इंडिया तो ते उस मुल्क दा वज़ीर आज़म मुँह छुपा के नस के जा रहा मैं क्या ओ नस गई जिन्हां नूं कहंदे सन आशिक रसूल ओ नस जांदा ही और झल्या इश्क रसूल इवें नहीं आ जाता बाबा जी फरमाते सन इश्क रसूल वास्ते तलब जर्रा इश्क नबी अजहद तलब सौदे सिद्दीक को अली अजहद तलब इश्क रसूल 14वीं सदी दे टच ना इश्क रसूल नहीं आंदा इश्क रसूल अगर मन्नत मंगना ही तो उसका तरीका बाबा जी दस के कहन सौ अली आला मंगी और जे सौदे सिद्दीक को अली अजहद तलब जेड़ा सौदे ना वो जेड़े तरीका कार है वो जेड़ा जनाब इश्क करण दे इजहार करण दा तरीका वो हजरत जनाबे सैयदना सिद्दीक अकबर ते मौला कायनात आला मंगी और मंगी किस तरह आज जनाब बोर्ड लग जावे ओ जी हम सरकारी तौर पर कैसे सिखवा सकते हैं अन खातमुन नबीयिन लाल नबीबादी या मा कान मोहम्मद नबा हद मिन रिजालकुम ये आयत मुबारक किस तरह लिखवा सकते हैं मैं कहा अगर कोई जनाबे सैयदना अली अल मुर्तजा दा गुलाम होवे तो दसे किस तरह लिखवा सकते हैं सुना हो नबी दे मौके ते और बाबे मसूद ने सामने किया और कहा या रसूलल्लाह ए जड़ा लिखा ना मुआहदा में मोहम्मद रसूलुल्लाह इसको मिटा के मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह करो ता असी अगर मोहम्मद बिन मोहम्मद रसूलुल्लाह तां मान लईए तो फिर तुहाडा साडा झगड़ा की है मेरे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उम हो जा अली अली जिहड़ा मोहम्मद रसूलुल्लाह लिखिया होया ना इसको मिटा दे अगे हजरत मौला कायनात ने की फरमाया फरमाया ला उम हुकाबदा या रसूलुल्लाह भावे तुहाडा हुक्म है लेकिन अली तुहाडा लिखिया होया नाम नहीं मिटा सकदा अगर कोई जनाबे सैयदना अली अल मुर्तजा दा गुलाम होवे ते मैनूं इह दसो खत्मे नबूवत दा बोर्ड लगण वास्ते इस मुल्क विच किसे एहतजाज दी जरूरत होवे इस मुल्क विच किसे ताकत दी जरूरत होवे लेकिन कोई भी नहीं कोई भी नहीं और सारे रंगीले सानू टकरे सारे जनाब खान पीन वाले टकरे और जनाब डिकार मारन वाले टकरे और जनाब अयाशियां करन वाले टकरे अज भी मौका सारे दामन छुड़ा के हुजूर दे दामन नाल वाबस्ता हो जाओ वरना अल जैन शहीद की तरह यह तो गल पक्की है कि यह मुल्क साडा असी बड़े बड़े मौके दे उते बड़े बड़े तहमुल दे नाल हर चीज नूं अगे लैके चल रहे हैं अगर यह गोली जैन शहीद के जिसम च घुस सकती तो उसके कातरा के जिसम भी घुस सकती है इसमें रोक हो ही नहीं सकता इस वास्ते असी ये समझते हैं मुल्क साडा इस मुल्क दे आईन बनाने वास्ते साडे वड्डे ने किरदार अदा कीता इस मुल्क नूं जनाब हिंदुस्तान को आजाद करने वास्ते साडे वड्डे ने किरदार अदा कीता असी एतमाद करदे होया अपने मुल्क दे कानून दे हवाले कीता अगर ओ कानून तुसी नहीं मनदे ते साडे कोल अपना कानून भी है जिस दे नाल फिर तुहाडियां लत्तां कंबदियां रहण करके इन करके और वो साडे कोल कानून मौजूद है और मैं पहले दस चुका कि दुश्मनी और धरा टुकना मुसलमानों तो बाद किसी को आंदा ही नहीं हाँ मेरे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पे फरमाया सी फरमाया जे कुरैश मेरे हाथ आ गया तो मैं इन्होंने जनाब खूब इन्होंने दुर्गत बनावांगा और मफहूम एवे ते जदो हुजूर से तो आदम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फतह मक्का वास्ते गए ना ते हुजूर ने आम माफी का ऐलान कर दिता हजरत खालिद बिन वलीद जिस तरफ दाखिल होए उधरों मुशरिकीन ने कोई
फरिश्ता मिलिया फरिश्ता मिल गया हजरत खालिद बिन वलीद को जाके उन्होंने क्या हुक्म फरमा रहे कि तलवार तेज कर दो फरिश्ता मिलिया जिसका सिर आसमान लग रहा है और सारिया चीजा आदि जे गोली 2 इंच की उन्होंने साढ़े शहीद के जिसम से घुस सकती तो कातला घुसाना कोई मसला नहीं कोई गल ही कोई नहीं है तरीकाकार लेकिन असं ये समझते हैं कि इस कानून के हवाले किया कानून आए कानून के तरीके में बंदे के पुत्र बन के काम करा वरना यह ना हो कि सिनिया ना सुखिया भी रगड़िया जा और सुखे ना सिनिया भी रगड़े जा अल्लाह ताला सानू शहादा के बादशाह बिल्कुल खलूस के नाल खड़े होने की तौफीक अता फरमाए और हर किस्म के लालच को दूर होकर हुजूर की खत्मे नबूवत का परचम बुलंद करने की तौफीक अता फरमाए बहुमान वाले तारीखी नारा ताज तारे।